अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है सर आज ये मशीन आई है, चलती नहीं है। हम इसको चेक करते हैं क्या वजह है। इसकी तार हम सीधी स्पीड में लगा चेक करते हैं। इधर ये सीधी स्पीड में चल लगी है, कोई चीज़ का नहीं है, कुछ भी हिलचल नहीं है। चलो हम इसको जो है ना पहले ऊपर से इसका बटन चेक करते हैं। टाइमर जो है ना ये वाला, पहले इसको चेक करते हैं, फिर जो है ना स्विच कर रहे हैं, फिर मोटर को चेक करते हैं। ये मशीन से जो है ना हमने टाइमर को निकाल दिया है। इसका ये टाइमर खराब है, टाइमर आगे बंद है, फिर भी जो है ना ये वर्क कर रहा है। अब जो है ना नया के नंबर चेंज करके डालने लगे नया।